الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين النجوم الهدى الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے بھائیو اور دوستو بزرگو اللہ جل جلالہ ومن والہ نے اس ساری کائنات کو اپنی قدرت سے بنایا ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ اپنی تخلیق میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا محتاج ہے. ایک ذرہ بھی ایسا نہیں اس کائنات کا جس کے بارے میں یہ کہا جا سکے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق نہیں ہے، کسی اور کا بنایا ہوا ہے. تو ساری چیزیں مخلوق ہونے میں اللہ جل جلالہ کی طرف ان کی نسبت ہے اور اپنی پیدائش میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محتاج ہے. لیکن کسی بھی چیز کی عظمت اور وقت اور اہمیت اس وجہ سے بڑھ جاتی ہے کہ جب کسی چیز کے بارے میں اللہ یہ کہہ دے کہ یہ چیز میری ہے، اس کی نسبت اللہ اپنی طرف کر دے، تو اس چیز کے اندر اہمیت اور اس کی عظمت، اس کا احترام، اس کی وقعت پیدا ہو جاتی ہے. تو اللہ جل جلالہ نے مسجدوں کے بارے میں کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ کہ مسجدیں ساری کی ساری اللہ کی ہیں، تو مسجد کی نسبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی طرف کی ہے. تو اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مسجد کی کتنی اہمیت ہے، مسجد کی کتنی عظمت ہے، کتنا ادب ہے، کتنا احترام ہے، اور ایک مسلمان کے لیے مسجد کی کتنی اہمیت ہونی چاہیے. اور دوسری جگہ جو میں نے آیت پڑھی اس میں اللہ فرماتے ہیں کہ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر کہ مسجدوں کو آباد وہی لوگ کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لاتے ہیں، یعنی جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تعلق ہوتا ہے، اللہ سے نسبت ہوتی ہے، اپنے آپ کو اللہ کا بندہ مانتے ہیں، تصور کرتے ہیں، اس کا یقین کرتے ہیں، اللہ جل جلالہ کے گھر کو بھی وہی آباد کرتے ہیں. اور جن کو اللہ سے نسبت نہیں ہے، جتنی ہونی چاہیے ایسا تعلق جس کو نہیں ہے، اس کو اللہ کے گھر سے بھی نسبت نہیں ہوتی. تو جس کو ہم دیکھ لیں کہ یہ مسجد کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے، مسجد کو آباد کرنے کی اس کو فکر نہیں ہے، مسجد کو آتا نہیں ہے، نہ روزانہ کی جماعتوں میں آتا ہے، نہ جمعے میں آتا ہے، نہ کبھی عید میں آتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو مسجد کے ساتھ بھی تعلق تو نہیں ہے، لیکن مسجد کے مالک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ بھی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور اس لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس کو یہ دیکھو کہ مسجد کا عادی ہے، مسجد آنے کا اہتمام کرتا ہے، اس کے ایماندار ہونے کی گواہی دو کہ یہ مسجد کا عادی ہے، یہ مومن ہے، یہ ایماندار ہے. تو اس لیے فرمایا کہ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ
वल यौमिल आखिर, और साथ साथ अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाते हैं, अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में है, अल्लाह का ताल्लुक उसे नसीब है और आखिरत का यकीन भी उसको हासिल है कि मैं जो ज़िंदगी गुजार रहा हूँ तो उसके सामने हर वक्त अपनी ज़िंदगी का नतीजा सामने है कि मेरे इन आमाल के ऊपर क्या नतीजा मुरतब होगा और मुझे अल्लाह जल्ला जलालु के दरबार में हाजिरी होगी। मरने के बाद एक ज़िंदगी है जिसमें मैंने अपनी सारी ज़िंदगी का हिसाब देना है। तो अल्लाह की ज़ात पर भी उसका ईमान है, आखरत पर भी ईमान है, वह अकाम सला और साथ साथ नमाज को कायम भी करता है, तो साथवा आत ज़का ज़कात भी अदा करता है, यानी उसके दिल में उसका बदन का ताल्लुक बदनी इबादत भी करता है, अपने जिस्म को भी अल्लाह सुब्हान व तआला के सामने झुकाता है, दिल अल्लाह की मोहब्बत से भरा हुआ है और जिस्म को अल्लाह के सामने झुकाता है, और साथ साथ यह है कि बदनी इबादत के साथ साथ माली इबादत भी वो करता है और उसके अंदर बुखल नहीं है, बखील नहीं है, कंजूस नहीं है, तो ऐसे लोग मस्जिदों को आबाद करते हैं। और साथ ही फरमाया कि वलम यख्शा इल्लल्लाह, मस्जिद वालों को चाहिए कि अल्लाह के अलावा किसी और का खौफ उनके दिल में नहीं होना चाहिए, सिर्फ अल्लाह जल्ला जलालु की ज़ात का खौफ हो, अल्लाह के अलावा किसी और का खौफ ना हो। ये इसलिए फरमाया कि बाद दफ़ा ऐसा भी होता है कि आदमी को मस्जिद की ज़रूरत होती है लेकिन माहौल मस्जिद के बनाने का नहीं होता, तो उस वक़्त अल्लाह ताला के अलावा किसी को खौफ नहीं होना चाहिए, जहाँ मस्जिद की ज़रूरत है मस्जिद को बनाना चाहिए। तो मैं यही लोग अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि यही लोग हिदायत याफ्ता है, ऐसे ही लोग सीधे रास्ते पर है और हिदायत पर है। तो इसलिए मस्जिदों को कौन आबाद करेगा, जिसका ताल्लुक अल्लाह की ज़ात के साथ होगा। जाहिर है कि किसी के घर के साथ का भी ताल्लुक होता है कि पहले घर के मालिक के साथ ताल्लुक हो, जिसको घर के मालिक के साथ ताल्लुक नहीं उसको घर के साथ ताल्लुक हो नहीं सकता। इसलिए हर मुसलमान को अपना जायज़ा लेना चाहिए कि मेरा अल्लाह के घर के साथ कितना ताल्लुक है, तो जितना मेरा अल्लाह के घर के साथ ताल्लुक है इसी के हिसाब से मेरा अल्लाह के साथ भी ताल्लुक होगा। अगर अल्लाह के घर के साथ ताल्लुक कमज़ोर तो अल्लाह के साथ भी ताल्लुक कमज़ोर। इसलिए कि ये मस्जिदें ये ईमान और हिदायत के मरकज हैं, ये मस्जिद ईमान का मरकज है, मस्जिद हिदायत का मरकज है, मस्जिद इस्लाम का मरकज है, मस्जिद नूर का मरकज है। तो जो आदमी जिसका ताल्लुक मस्जिद के साथ होगा उसको हिदायत भी मिलेगी, उसको ईमान भी मिलेगा, उसको नूर भी मिलेगा, उसकी दुनिया भी बनेगी, उसकी आखिरत भी बनेगी। इसलिए हर मुसलमान को मस्जिद के साथ ताल्लुक रखना चाहिए। और अल्लाह जल्ला जलालुहु ने कुरान पाक में फरमाया कि इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता, कि फरमाया सबसे पहले घर जो इस दुनिया के अंदर बना है वो मस्जिद हराम बनी। जब आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए, अल्लाह ताला ने भेज दिया, तो फिर उनके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि जन्नत के माहौल के अंदर जो अल्लाह की तस्बीहात में सुनता था, अल्लाह जल जलालहू का में जिक्र सुनता था, तस्बीह और तहलील होती थी, वो उसकी आवाज़ मुझे यहाँ नहीं आई, तो कोई ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ अल्लाह ताला की तस्बीह हो, उसकी तकबीर हो, ला इलाहा इल्लल्लाह हो, तो ये कलिमात का तस्करा होना चाहिए। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनके दिल की ख्वाहिश को पूरा किया और जिब्राइल को भेज दिया और फरमाया कि बैतुल्लाह की तामीर हो गई। तो इस कायनात में सबसे पहला जो घर बना वो मस्जिद बनी है। तो इससे मालूम ये हुआ कि जहाँ इंसान रहेंगे, मुसलमान रहेंगे, तो मुसलमानों का काम यह है कि उनका अपना घर वहाँ है या नहीं, लेकिन अल्लाह का घर उनको बनाने की फिक्र करनी चाहिए। तो इस कायनात में सबसे पहले जो तामीर हुई वो अल्लाह के घर की तामीर हुई है, अल्लाह का घर सबसे पहले बनाया गया है। इसलिए हर मुसलमान की ये फिक्र होनी चाहिए। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब मक्की ज़िंदगी में रहे, तो क्योंकि उस वक़्त काफिरों का जो है ना होड़ था, उनका कब्ज़ा था, तो उस वक़्त हुज़ूर अलैहिस्सलाम को कोई मस्जिद बनाने की वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद कोई मक्की ज़िंदगी में नहीं बना सके। जहाँ नमाज का वक्त होता था हुज़ूर अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ लिया करते थे, और बाद घरों में हज़रत
अरकम बिन अबी अरकम रजी अल्लाह तआला के घर के अंदर जो है सहाबा भी इकट्ठे होते थे, वहाँ नमाज जमात से पढ़ लेते थे। अगर किसी के घर हुजूर अलैहिस्सलाम गए हुए होते थे तो वहाँ घर के अंदर अगर नमाज का वक्त हुआ है तो वहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम जमात फरमा लिया करते थे। लेकिन जब हुजूर अलैहिस्सलाम मक्का को छोड़कर मदीना तशरीफ ले गए और रास्ते मदीना पहुंचने से पहले हुजूर अलैहिस्सलाम कुबा में पहुंचे और 14 दिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने कुबा में क्याम फरमाया, 14 दिन वहां ठहरे। और 14 दिन वहां ठहरना नहीं था हुजूर अलैहिस्सलाम ने, वहां इसलिए ठहरे थे कि जो लोग मक्का से हिजरत करके हुजूर के बाद आ रहे थे उन्होंने भी वहां आना था, और जो पहले गए थे वो भी वहां ठहरे हुए थे, तो सबकी इज्तिमाइयत को कायम करने के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम वहां ठहरे। 14 दिन का क्याम हुजूर अलैहिस्सलाम ने वहां फरमाया और वहां हुजूर अलैहिस्सलाम ने मस्जिद की तामीर फरमाई। और सबसे पहले जो मस्जिद के लिए बुनियादें खोदी गई, सबसे पहला पत्थर हुजूर अलैहिस्सलाम ने रखा, उसके बाद हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने दूसरा पत्थर रखा, तीसरा पत्थर जो है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने रखा। और उस मस्जिद व मस्जिद कुबा अल्लाह ताला के यहाँ ऐसी मकबूल हुई कि अल्लाह जल्ला जल्ला फरमाया कि लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक्वा मिन अव्वल यौमिन खैरुन अन तकूमा फीह, कि जो वो मस्जिद जिसकी बुनियाद पहले दिन से ही तकवे पर रखी गई है वो मस्जिद इस काबिल है कि आप वहाँ उस मस्जिद के अंदर क्याम करें खड़े हों। और फीह रिजालुन युहिब्बूना यतत्ताहारू, फिर मस्जिद की भी अल्लाह ने तारीफ फरमाई और मस्जिद के अंदर जो नमाजी थे अल्लाह ताला ने उनकी भी तारीफ फरमाई है फिर अपने किताब मुकद्दस के अंदर। और फिर वो मस्जिद हुजूर अलैहिस्सलाम को ऐसी महबूब हुई कि हुजूर अलैहिस्सलाम मदीना तशरीफ लाने के बाद भी हफ्ते में एक दफ़ा मस्जिद में जाते थे, मस्जिद कुबा में, और 2 रकअत वहाँ जाके नफल पढ़ते थे हुजूर अलैहिस्सलाम। और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने दौर के अंदर यह एहतमाम फरमाया कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला हफ्ते में 2 दफ़ा जाया करते थे मस्जिद कुबा में और वहाँ जाके नमाज पढ़ा करते थे, और नमाज के साथ साथ वहाँ उसकी मस्जिद की खिदमत भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला खुद फरमाया करते। अगर वहाँ कोई सफाई की जरूरत है तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला खुद मस्जिद की सफाई फरमाया करते थे। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो ही आप अलैहिस्सलाम को इख्तियारात मिले तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने सबसे पहला काम यह किया कि मस्जिद की तामीर फरमाई। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम जब मक्का जो कुबा को छोड़ के जब मदीना जाने लगे, रास्ते में बनू सालिम का महल्ला आया, वहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम ने नमाज जुमा का वक्त हुआ तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी का पहला जुमा वहाँ पढ़ा, और वहाँ मस्जिद जुमा मौजूद है आज भी, तो इसलिए वहाँ भी जो मस्जिद बन गई। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम जब मदीना तशरीफ लाए तो आप अलैहिस्सलाम ने जहाँ आप अलैहिस्सलाम की ऊँटनी ठहरी थी वहाँ हुजूर अभी मस्जिद वहाँ 6 महीने तक हुजूर अलैहिस्सलाम हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला के घर में ठहरे, और आप अलैहिस्सलाम का अपना घर वहाँ नहीं था, अपना घर हुजूर ने नहीं बनाया, सहाबा ने भी इस पर जोर नहीं दिया कि आपका अपना घर हो, लेकिन अल्लाह का घर बनाने के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने पहले फिक्र फरमाई और मदीना में जहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम की ऊँटनी जाकर बैठी थी वहीं वो जगह जो थी 2 यतीम बच्चों की थी, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनसे बात करके वो जगह मस्जिद के लिए ली और फिर उस जगह मस्जिद नबी के हुजूर अलैहिस्सलाम ने बुनियादें रखी। और जो मस्जिद की तामीर शुरू हुई तो उसकी जगह की जो कीमत थी वो सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने दी थी। तो इसके बाद अब मस्जिद नबी बनी और आज तक और क़यामत तक जितनी उसमें इबादतें होती रहेंगी सारा का सारा उसका सवाब हज़रत सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला को मिलता रहेगा। इसलिए कि जो आदमी किसी खैर के काम का जरिया बन जाता है, खैर के काम की बुनियाद बन जाता है, तो उस बुनियाद पर बाद में जितनी इमारत खड़ी होती है, जितने लोग उस खैर के काम में शरीक होते हैं, सबके आमाल का सवाब उनको भी मिलता है और बुनियाद बनने वाले को भी अल्लाह ताला फरमा देते हैं। तो इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने मस्जिद नबी की तामीर फरमाई। और सहाबा कहते हैं कि जब मस्जिद की तामीर हो रही थी तो हुजूर अलैहिस्सलाम खुद पत्थर उठा उठा के ला रहे थे और ईंटें उस वक्त की जो थी वो उठा के ला रहे थे और आप पेट तक ऊपर तक ईंटें उठा के ला रहे थे। सहाबा कहते हैं हमने अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल आप रहने दें, हम खिदमत कर रहे हैं, हम काम कर रहे हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तुम ये ताकत की बात करते हो तो तुम मुझसे ज़्यादा ताकतवर नहीं हो, मैं तुम्हें सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। और अगर तुम इसलिए चाहते हो कि तुम्हें सवाब मिले, तुम मुझसे इसलिए लेना चाहते हो,
تو میں بھی تمہاری طرح ثواب کا محتاج ہوں، مجھے بھی ضرورت ہے کہ میں بھی ثواب کماؤں۔ تو حضور علیہ السلام خود بنفس نفیس مسجد کی تعمیر میں شریک ہو گئے، اور مسجد کی تعمیر کیسے ہوئی؟ کھجور کے تنے کھڑے کیے گئے اور انہیں کے اوپر پھر کھجور کے جو ہے ٹہنیاں ڈال کے پتوں سے جو ہے چھت ڈالی گئی۔ یہ پہلی مسجد جو ہے اسلام کے اندر بنائی گئی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ مقام عطا فرمایا کہ مسجد حرام کے بعد سب سے اونچا مقام پوری دنیا کی مساجد میں اللہ نے مسجد نبوی کو عطا فرمایا، اور اس کے اندر فرمایا جو اے آدمی ایک نماز پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو 1000 نمازوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ تو یہ جو ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اقتدار ملا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اختیارات ملے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام قباء میں جا رہے ہیں وہاں بھی مسجد تعمیر کر رہے ہیں، بنو سالم میں گئے وہاں بھی مسجد تعمیر ہو رہی ہے، مدینہ پہنچ رہے ہیں اپنا گھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نہیں ہے لیکن مسجد حضور علیہ الصلوۃ والسلام بنا رہے ہیں، اور 6 مہینے تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مہمان بنے ہوئے ہیں۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ مسلمان کا کام یہ ہے کہ مسلمان جہاں بھی چلا جائے وہ اپنے گھر کی فکر بعد میں کرے گا، اللہ کے گھر کی فکر اس کو پہلے ہوگی، اس کا اپنا گھر ہو یا نہ ہو اللہ کا گھر وہاں بننا چاہیے، ہر مسلمان کی یہ فکر ہونی چاہیے۔ اور مسلمانوں کی تاریخ ہے یہ کہ مسلمان جہاں بھی گئے ہیں انہوں نے اپنے گھر کی اتنی فکر نہیں فرما کی جتنی کہ اللہ کے گھر کی فکر کی ہے، اپنا گھر بنا نہیں بنا اللہ کا گھر مسلمانوں نے بنایا ہے، جہاں جہاں مسلمانوں کی حکومتیں ہوئی ہیں جہاں جہاں مسلمان گئے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اور دوستو عزیزو، مسلمان کا تعلق مسجد کے ساتھ مضبوط ہونا چاہیے، جتنا اس کا تعلق مسجد کے ساتھ مضبوط ہوگا اتنا اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، جتنا اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا اللہ کے دین کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، اور پھر دین کے اوپر چلے گا دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گی۔ اور جتنا جس کا تعلق مسجد سے دور ہوگا اس کا تعلق اللہ سے دور ہے، اور اللہ سے دور ہے اللہ کے دین سے دور ہے، اللہ کے دین سے دور ہے دنیا بھی برباد ہے آخرت بھی برباد ہوگی۔ اس لیے مسلمان کا تعلق مسجد سے مضبوط ہونا چاہیے، اور اس پر بڑے اجر و ثواب کے وعدے فرمایا، فرمایا کہ من بنا للہ مسجدن بنا اللہ لہ بیتن فی الجنہ۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی مسجد بنائے گا اللہ کے لیے تو اللہ جل جلالہ اس کے لیے جنت کے اندر محل بنائیں گے، گھر بنائیں گے۔ تو مسجد تو بنائے گا، یہ بنانے والا اپنی شان کے مطابق بنائے گا، اپنی حیثیت کے مطابق بنائے گا، اپنی وسعت کے مطابق بنائے گا، اپنی گنجائش کے مطابق بنائے گا، لیکن اللہ جل جلالہ جو اس کو عطا فرمائیں گے اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرمائیں گے۔ دنیا میں انسان مسجد بناتا ہے، اینٹیں لگائے گا، بلاک لگائے گا، اس پر سیمنٹ سے پلستر کرے گا، ریت سے، لیکن اللہ جل جلالہ جنت کے اندر جو اس کو محل عطا فرمائیں گے وہ بلاکوں کا نہیں ہوگا اور مٹی کی اینٹوں کا نہیں ہوگا، وہ محل جو ہوگا یاقوت کا اللہ تعالیٰ اس کو محل عطا فرمائیں گے، اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرمائیں گے۔ اس لیے کسی نے واقعہ بیان کیا ہے کہ حاتم طائی عربوں میں بہت سخی گزرے ہیں، تو اس کے پاس ایک آدمی آیا ایک دفعہ، اس نے دو اس سے دینار مانگے، 2 درہم یا 2 دینار مانگے، تو اس نے اندر گیا اور 2 تھیلیاں دنانیر کی بھری ہوئی لا کے اس کو دے دی، ایک میں بھی 100 دینار تھے دوسری میں بھی 100 دینار تھے، سونے کے اشرفیاں، تو اس کو دے دی۔ تو ساتھ جو دوست احباب بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ اس نے 2 دینار مانگے تھے تو آپ نے اس کو 200 دینار کیوں دے دی، اس نے تو اپنی ضرورت اس کی 2 دیناروں سے پوری ہونی تھی تو وہ آپ اس کو 2 دینار دے دیتے، اتنی زیادہ دینے کی کیا ضرورت تھی؟ تو حاتم طائی نے فرمایا کہ اس نے اپنی ضرورت کے مطابق مانگا تھا، اس کی ضرورت اتنی تھی، اور میں نے جو دیا اپنے حوصلے کے مطابق اس کو دیا، میرا حوصلہ اتنا دینے کا تھا اس لیے میں نے اتنا دیا۔ تو دنیا میں جو آدمی مسجد بنائے گا وہ اپنی حیثیت کے مطابق بنائے گا اور اپنی حیثیت کے مطابق مسجد میں حصہ ڈالے گا، اور اس پر اللہ جل جلالہ جو عطا فرمائیں گے اللہ اپنی شان کے مطابق اس کو عطا فرمائیں گے۔ اس لیے ہر آدمی کو مسجد کے ہر کام میں حصہ ڈالنا چاہیے، اور اس پر بڑا مسجد کی آبادی پر بڑا اللہ نے ثواب رکھا ہے، اور بڑے اجر و ثواب کے اللہ کے نبی نے وعدے فرمائے۔ ایک روایت کے اندر اللہ کے نبی فرماتے ہیں من بنا مسجدن، مسجدن کا مفحص قطاع، کہ بہت بڑی مسجد بنانا بھی ضروری نہیں ہے، اگر کسی آدمی میں مسجد بنائے اتنی چھوٹی کہ جتنا یہ تیتر کا گھونسلہ ہوتا ہے،
एक बड़ा तीतर होता है, एक छोटा तीतर होता है, कतार छोटे तीतर को कहते हैं। तो इतना छोटा सा छोटी सी मस्जिद बनाई, फरमाया कि मफ़हस कता और असगरा या इससे भी छोटी मस्जिद बनाई। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नत, अल्लाह जल्ला जलालु इसके इस छोटी सी मस्जिद बनाने पर भी अल्लाह जन्नत में महल अता फरमाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है ना कि इतनी छोटी सी मस्जिद है तो उसमें कोई नमाज कैसे पढ़ेगा, इतनी छोटी सी परिंदे के घोंसले जैसी मस्जिद हो उसमें कौन नमाज पढ़ सकता है। तो ये बताना है कि इतनी मस्जिद नहीं बनाती बनाएगा कोई, लेकिन अगर इतना, अब ये हमारी बड़ी मस्जिद है, अगर जितने लोगों ने, किसी ने ज़्यादा हिस्सा डाला किसी ने कम हिस्सा डाला है, तो अगर इसको हम तकसीम करें तो अगर इतना भी हिस्सा बनता हो किसी का कि जिससे परिंदे का घोंसला बन जाए, अगर कितना इतना भी किसी ने हिस्सा डाला है तो अल्लाह, इसने तो इतना हिस्सा डाला है, अल्लाह जल्ला जलाल इसको जाए जन्नत में अपनी शान के मुताबिक महल अता फरमाएंगे। तो मेरे भाई और दोस्तों, इसकी कदर हमें उस वक्त आएगी जब हम दुनिया से चले जाएंगे, हमारी दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, आमाल का सिलसिला हमारा बंद हो जाएगा। उस वक्त कदर आएगी कि ये हमने मस्जिद के अंदर जो पैसा लगाया था, अपनी जान लगाई थी, अपनी मेहनत लगाई थी, अपना खर्च किया था, इस पर अल्लाह कितना अजर अता फरमा देते। अल्लाह के मेरे शायद फरमाया कि जब आदमी फौत हो जाता है तो उसके अमाल का सिलसिला बंद हो जाता है। तीन तरह के अजर बताए, एक ना वलदन सालिहन यदउलहु, कि उसके औलाद में अगर कोई नेक औलाद छोड़ के गया है वो उसके लिए दुआ कर रही है तो उसकी दुआएँ उसको पहुँचती रहेंगी, उसका सवाब मिलता रहेगा। या फरमाया कुछ सदका जारिया कोई करके गया हो, किसी सदका जारिया में पैसे लगा के गया है तो उसका सवाब उसको पहुंचता रहेगा। और हदीस में अब मस्जिदन बनाहा, या मस्जिद उसने बनाई है या मस्जिद के अंदर कोई हिस्सा डाला है, तो जब तक ये मस्जिद रहेगी, क़यामत तक ये मस्जिद रहेगी, तो उसका अजर व सवाब उसको मिलता रहेगा। तो इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, जी तो मस्जिद के साथ ताल्लुक होना चाहिए, मस्जिद के बनाने की भी फिक्र होनी चाहिए, मस्जिद की आबादी की भी फिक्र होनी चाहिए। तो मैंने अर्ज़ किया ना, मुसलमान जहाँ भी गए उन्होंने मस्जिदों का अहतमाम किया। और फ़िक्र की किताबों में पहले ज़माने में ये बात होती थी, एक तो महल्ले की मस्जिद होती है और एक फ़िक्र की किताबों में लफ्ज़ मिलते हैं मस्जिद बैतिन, घर की मस्जिद। तो पहले ज़माने के जो मुसलमान थे वो जिस तरह से महल्ले में अपनी मस्जिद की फ़िक्र करते थे कि महल्ले में एक मस्जिद होनी चाहिए, हर महल्ले में मुसलमानों के लिए मस्जिद होनी चाहिए, इसी तरह से घर में अल्लाह की बंदगी नवाफिल के लिए, तहज्जुद के लिए, तो घर की इबादत के अलग से घर के अंदर भी एक छोटी मस्जिद होती, घर के अंदर एक कमरा होता था, वो शरी मस्जिद नहीं होती थी कि जिस तरह ये मस्जिद बन गई इस जगह कोई दूसरी चीज़ नहीं बन सकती, शरी मस्जिद का तो हुक्म ये है। घर में एक जगह खास करते थे जिसमें नमाज पढ़नी, इबादत करनी, हर घर में ये सिलसिला होता था। लेकिन जब से हमारी माशरत बनी है, बदली है, और हमने थोड़ा सा दुनियावी मुसलमानों को वसत हो गई है और जदीद तालीम थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है, तो अब घरों में क्या होता है, ये बेडरूम है, ये ड्राइंग रूम है, ये बैठक है मेहमानों के लिए, और ये टीवी लाउंज है। तो अब क्या होता है, जब से हमारी माशरत बदली है, हम गैर मजहबों से मुतासर हुए हैं, तो अब हमारे यहाँ मस्जिद बैत नहीं होती घर में, घर के अंदर नमाज की जगह मखसूस करते हम नहीं उसको कि हम पाक करने के, पाक रखने का अहतमाम करें। अब हमारे घरों में टीवी लांच होते हैं कि यहाँ बैठ के सारे टीवी देखेंगे, सारी दुनिया की बेहयाई इस कमरे में बैठ के सारे देखेंगे, इकट्ठे देखेंगे। तो ये दीन से दूर हो जाने की वजह से। तो मेरे भाई और दोस्तों, हर मैंने आपके हर ज़माने में मुसलमान नमाज इसका ख्याल रखते थे और इस पर बड़ा अजर सवाब रखा है। मस्जिद की तरफ चल के आना, सर्दी में वुजू का अहतमाम करना, हर मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला सहाबी रसूल हैं, और ये वो सहाबी हैं जिनको फुकहाए सहाबा में कहा जाता है, जिनसे लोग मसाइल पूछा करते थे। और अल्लाह के नबी ने बड़ी इनसे मोहब्बत की हुजूर अलैहिस्सलाम को, और जब यमन की तरफ भेज रहे थे तो हुजूर अलैहिस्सलाम खुद इनकी सवारी, ये सवारी पर सवार थे और हुजूर अलैहिस्सलाम इनके साथ पैदल चल के जा रहे थे, इनको रुख्सत कर रहे थे। तो ये फरमाते हैं एक हदीस के अंदर कि अल्लाह के नबी एक दफ़ा सुबह में फजर में आए और बहुत ताखीर हो गई, इतनी ताखीर हो गई कि हमें ये अंदेशा हो कि सूरज निकल आएगा, धूप लग जाएगी, इस कदर देर से आए हुजूर अलैहिस्सलाम आए। और जो इकामत हुई, नमाज पढ़ाई हुजूर अलैहिस्सलाम ने, तो नमाज के बाद हुजूर अलैहिस्सलाम ने सबसे कहा कि सारे अपनी जगह बैठ जाओ,
बात करनी है। सारे सहाबा बैठ गए, फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं रात को उठा और उठने के बाद मैंने वुज़ू किया, जितनी मैंने इबादत करनी थी मैंने इबादत कर ली, और उसके बाद मेरी तबीयत पर थोड़ा सा बोझल हो गई और गुनूद की नींद की कैफियत तारी हो गई। जब मुझे नींद आई तो मैंने अपने रब की बड़ी खूबसूरत हालत में ज़्यारत की, अल्लाह जल शानी की बड़ी खूबसूरत हालत में ज़्यारत हुई। और फिर अल्लाह जल जलाल मुझे बुलाया कि या मोहम्मद, तो मैंने कहा लब्बैक या रब्बी, ऐ मेरे रब में हाजिर हूँ। फिर अल्लाह जल फरमाया कि ऐ मोहम्मद मुझे बताओ कि ये जो आसमान के फरिश्ते हैं ये किस चीज़ में आपस में बहस मुबासा कर रहे हैं, किस चीज़ में आपस में उलझ रहे हैं, किस चीज़ में झगड़ा कर रहे हैं। तो हुजूर अस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह मुझे तो मालूम नहीं है कि किस चीज़ में झगड़े। अल्लाह ताला ने दोबारा ये सवाल किया, फिर मैंने अर्ज़ किया ला अदरी, मुझे मालूम। फिर तीसरी दफ़ा फिर ऐसा, फिर मैंने अर्ज़ किया ला अदरी, अल्लाह मुझे मालूम नहीं। उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह जल्ला जलालु ने अपना दस्ते कुदरत मेरे सीने पर रखा और उसकी वजह से उसकी ठंडक मेरे सीने के अंदर तक मुझे महसूस हुई, और फिर सारा जहान अल्लाह ने मुझ पर मुनकशिफ फरमा दिया। फिर अल्लाह ने पूछा कि अब बताओ ये फरिश्ते किस चीज़ में उलझ रहे हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अर्ज़ किया ऐ अल्लाह, ये जो चीज़ें जो आमाल बंदे के दर्जात बुलंद करते हैं उनमें ये झगड़ रहे हैं, और इसी तरह जो चीज़ें गुनाहों का कफारा बन जाती हैं उनमें ये झगड़ रहे हैं, और इसी तरह फरमाया कि जो आदमी मस्जिद की तरफ चल कर आता है उसका उसके कदमों पर उसका कितना अजर व सवाब मिलता है उसके अंदर ये बहस मुबासा कर रहे हैं, और इसी तरह फरमाया सर्दी के अंदर जो आदमी अच्छी तरह से वुजू करता है उसके सवाब के अंदर ये बहस मुबासा कर रहे हैं, और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतज़ार में जो आदमी वक़्त गुजारता है इस सवाब के अंदर ये बहस मुबासा कर रहे हैं। और फिर फरमाया कि जो आदमी इस हालत में जिंदगी गुजारेगा, अच्छी हालत में उसकी जिंदगी गुजरेगी और अच्छी हालत में उसकी मौत भी आएगी। तो अब मस्जिद की तरफ चल के आना, इस पर कितना अल्लाह ने अजर व सवाब लिखा है। और हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला ने, ये सहाबी रसूल हैं, इन्होंने हजरत सलमान रजी अल्लाह तआला ने को खत लिखा और फरमाया कि अक्सर औकात मस्जिद में गुजारा करो, अपना ज़्यादा वक्त मस्जिद में गुजारा करो, इसलिए कि मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम से सुना है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मस्जिद बैत कुल्ली तकीन, मस्जिद हर मुत्तकी आदमी का घर है, और मैं कि अक्सर औकात मस्जिद में गुजारा करो। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते अल्लाह जल जलाल फरमाया कि जो आदमी अपना ज़्यादा वक्त मस्जिद में गुजारेगा मैं उसको राहत दूँगा, उस पर रहमत करूंगा और पुल सिरात का रास्ता उसके लिए आसान करूंगा और उसको मैं अपनी रजा नसीब करूंगा। ये अजर सवाब अल्लाह ने मस्जिद की आबादी पर रखा है, तो इसलिए हमें मस्जिद के साथ अपना ताल्लुक जोड़ना चाहिए। अफसोस की बात यह है कि आज हमारा जो ताल्लुक मस्जिद के साथ होना चाहिए वो मस्जिद के साथ ताल्लुक नहीं। एक ज़माने में मुशरिकीन अरब जो थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी और उस वक़्त के जो लोग थे वो अपने आप को बैतुल्ला का, अबू जहल भी अपने आप को मस्जिद का मुतवल्ली समझना वो बड़ी फख्र की बात समझता था कि मैं मस्जिद का खिदमत करता हूँ, हाजियों को पानी पिलाता हूँ, हाजियों को खाने खिलाता हूँ, इसको बड़ी फख्र से वो बयान करते थे, अपनी इज्जत इसमें समझते थे। और उस वक़्त के सारी दुनिया के लोग इन अरब के मक्का के रहने वालों की इज्जत इसलिए करते थे कि ये मस्जिद हराम के पड़ोसी हैं। ये आज तो जो है ना मस्जिद के मौज़िन की कितनी इज्जत है हमारे यहाँ, मस्जिद के इमाम की कितनी इज्जत है हमारे यहाँ, मस्जिद के खादिम की कितनी इज्जत है हमारे यहाँ, हम मस्जिद की सफाई को क्या समझते हैं कि हम इसमें अपनी इज्जत समझते हैं कि सब गंदी है तो इसको मैं साफ़ कर लूँ, मस्जिद में जो है ना वो थोड़ा जो है ना झाड़ू देने की ज़रूरत है मैं मस्जिद में झाड़ू दे लूँ, कौन आदमी इसमें अपनी इज्जत समझता है, कौन आदमी इसका एहतमाम करता है, हमें से हर एक के देखने की ज़रूरत है। ये बात माहौल ऐसा बन गया है कि ये सोचा जाता है कि इमाम ही ये सारे काम कर ले, मस्जिद की सफाई भी वो कर ले, झाड़ू भी वो दे ले, वाशरूम भी वही साफ़ कर ले, तो इमाम ऐसा होना चाहिए सारे काम कर ले। तो मेरे भाइयों और दोस्तों अजीज़ों, हम ये सारी चीज़ों के हम सारे मोहताज हैं, मस्जिद की खिदमत के हम सारे मोहताज हैं, इस पर कितना अल्लाह अता फरमाएगी हम इसको सोच भी नहीं सकते। तो मैंने अर्ज़ किया था कि मस्जिद हर ज़माने के मुसलमानों की फ़िक्र रही है। इस पर एक वाक्य सुना के बाद ख़त्म करता हूँ। शेखुल इस्लाम मौलाना तक़ी उस्मानी साहब हमारे उस्ताद हैं, आजकल वफ़ाकुल मदारिस के सदर भी हैं,
उन्होंने अपने जनूबी अफ्रीका का एक सफ़र था उसके अंदर उनकी जहाँ वहाँ गए कैप टाउन में वहाँ के वाकया के लिखा है कि फरमाया कि जब 17वीं सदी के अंदर हॉलैंड की डिच कौम थी इसने जनूबी अफ्रीका पर हमला किया और वहाँ मलाया जो जगह है वहाँ हमला किया उसके बहुत से इलाकों पर इसने कब्ज़ा कर लिया। वहाँ दाएं बाएं के जज़ीरों के अंदर मुसलमान भी रहते थे और मुसलमान जो थे वो वक्तन फवक्तन जो है गोरिल्ला जंग इनके साथ लड़ रहे थे और इनका मुकाबला करते थे। तो फिर इस डिच कौम ने ऐसा किया कि ये हमेशा हमारा दर्द सर बने रहेंगे तो इनको अच्छी तरह से कुचलना चाहिए। चुनाचे उन मुसलमानों को वहाँ उन्होंने गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के बाद वहाँ से उठाया और कैप टाउन जो जनूबी अमेरिका का इलाका है वहाँ उनको पहुँचा दिया। 300 मुसलमान थे ये और सारा दिन मुसलमानों के हाथ बांध कर और पाँव इनके पाँव में बेड़ियाँ डाल के सारा दिन इनसे बगार लेते थे काम लेते थे और इनको अल्लाह का नाम लेने की इजाज़त नहीं थी नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं होती थी सारा दिन अपने कामों में इनको जना घसीट के रखते थे। और फिर रात को जब इनको छोड़ते थे तो ये बेचारे फिर रात को एक पहाड़ी के पीछे जाके सोने का जब इनका वक्त होता था इनके जो निगरान होते थे वह जब सो जाते थे तो ये एक जगह जाके नमाज पढ़ते थे। वो जगह भी मौलाना तकी साहब ने देखी है जाके पहाड़ी के पीछे नमाज पढ़ते थे। तो अरसा ऐसा गुजर गया फिर एक वक्त आया कि बरतानिया ने इस इलाके पर हमला किया जिस जो यहाँ भी हमारे ऊपर भी हुकूमत करके गए हैं उन्होंने वहाँ हमला किया तो इस डिच कौम ने उनका मुकाबला किया लेकिन उनके मुकाबले के की ये ताकत इनमें नहीं रही थी। इन्होंने सोचा कि कोई ऐसी कौम हो जिसको हम इनके मुकाबले में लड़ाएं। तो उन्होंने जो मुसलमान ये थे 1300 मुसलमान थे इनसे कहा कि तुम हमारी तरफ से इनका मुकाबला करो। तो इन मुसलमान उनको पता था कि ये जो हमारे पहले आका है ये भी जालिम और जाबिर है तो उन जालिम और जाबिर अपने हुक्मरानों की हुकूमत को बचाने के लिए इन मुसलमानों ने कहा ठीक है हम लड़ेंगे। लेकिन उन्होंने एक शर्त रखी मुसलमानों ने उसने कहा हम लड़ेंगे हम अपनी जानें भी देंगे लेकिन तुम बाद में अगर हम जीत गए तो तुम हमें कैप टाउन में मस्जिद बनाने दोगे। कोई शर्त नहीं रखी कि हम अगर हमें तुम्हें नौकरियों पर लगाना है या हमें तुमने रोड बना के देने हैं सड़कें बना के देनी हैं गैस देनी है बिजली फराहम करनी है कोई ऐसी शर्त उन मुसलमान जो सारी ज़िंदगी पिस पिस के गुजार रहे थे बूढ़े बूढ़े जुल्म और सितम की चकियों में पिस रहे थे तो उन्होंने जब उस हुकूमत अपनी जाबिर और ज़ालिम हुकूमत से जो मांगा तो क्या मांगा कि हमें कैप टाउन में तुमने मस्जिद बनाने देनी है। तो उन्होंने फिर कहा ठीक है तो फिर उन्होंने वहाँ उनको मस्जिद बनाने दी उन्होंने फिर मस्जिद बनाई है। तो मौलाना तकी साहब मैं उस मस्जिद में भी गया हूँ और मस्जिद आज भी मौजूद है और लेकिन वो क्योंकि बेचारे उस वक्त इतनी तरक्यात नहीं थी उनके पास किबले की सिमत मालूम करने को जरिया नहीं था तो किबले की सिमत सही नहीं रख सके आज भी वो मस्जिद उसी तरह अब सफ़ेद टेढ़ी करके बिछाते हैं किबले की तरफ करके। तो वो मुसलमान अपने दीन की फ़िक्र थी अपनी औलादों की उनको फ़िक्र थी इसलिए उन्होंने उन जाबिर और जालिम कौम से और कुछ नहीं मांगा ये मांगा कि हमें मस्जिद बनाने दीजिए। तो मेरे भाई और दोस्तों मस्जिद का ये मस्जिद मुसलमान की सबसे पहली ज़रूरत है मस्जिद से मुसलमान के दीन की हिफाजत होगी ईमान की हिफाजत होगी मुसलमान की। आज ये बात करने का मकसद ये इसलिए था कि आजकल जो वाक़ चल रहा है कराची में मदीना मस्जिद के हवाले से तो अब अदालत ने उसके डिमालिश करने का हुक्म दिया है। तो पहली बात तो ये है कि ये हुक्म देना कैसा है इसलिए कि वो मस्जिद आज दो मसले ज़रा समझ लें। एक मसला होता है कि किसी की ज़ाती मिल्कियत में मस्जिद बनाना रे वसीम साहब की प्लाट हो और मैं उस पर जाके मस्जिद बना दूँ कब्ज़ा कर लूँ तो ये मस्जिद नहीं बनेगी चाहे ये कोई इस पर जब ज़बरदस्ती इस मस्जिद को बाकी रखे 50 साल रखे 100 साल ये मस्जिद रहे फिर भी ये मस्जिद नहीं है इसके अंदर नमाज पढ़ने से मस्जिद का सवाब नहीं होगा इस मस्जिद को गिराने का हुक्म है गिरा दिया जाए ये मस्जिद है ही नहीं। दूसरी सूरत होती है कि कहीं उमूमी जगह है और मुसलमान आम पब्लिक की जगह है मुसलमानों की जगह इज्तिमाई जगह है तो वहाँ जहाँ मुसलमानों की बाकी ज़रूरियात के लिए चीज़ें बनती हैं पार्क बनता है खेलने का ग्राउंड बनता है और इस तरह जनाजे की जगह बनती है अस्पताल बनते हैं स्कूल बनता है कॉलेज बनता है
तो वहाँ सबसे पहली ज़रूरत यह है कि मस्जिद, वहाँ मस्जिद बनाई जाए मुसलमानों के लिए, और जब वो मस्जिद बन जाए तो उसको फिर गिराने की कतान कोई गुंजाइश नहीं होती। अब ये जो मस्जिद बनी हुई है ये 40 साल पुरानी मस्जिद है, एक दो साल नहीं, 40 साल पुरानी मस्जिद है। और उसको जब बनाने के लिए बाकायदा जो इदारे हैं जो नक्शे पास करते हैं, इसका नक्शा बनाया गया और नक्शे उन्होंने पास किया है, और फिर उस तरह से मस्जिद नक्शे के तहत बनी है। और उस वक्त से लेकर आज तक 40 साल उसका मीटर लगा है, मीटर सरकारी बापड़े वाले सरकारी महकमे लगाते हैं, गैस का मीटर लगा है उसके, वो भी जो है उसका डिमांड नोटिस जमा होता है, पैसे जमा होते हैं, फिर मीटर लगता है। तो 40 साल से हुकूमत उनके मीटरों के गैस और बिजली के पैसे उनसे ले रही है, तो ये इजाज़त नहीं होगी। 40 साल से उनसे पैसे लिए जा रहे हैं, बिजली के बिल, गैस के बिल, पानी के बिल, तो ये सारे इजाज़त होता है, होती है ये। इसलिए अब उस मस्जिद को गिराने की कतान कोई गुंजाइश नहीं है, वो मस्जिद है ये। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाहि मन आमना बिल्लाहि वल्यौमिल आखिर, मस्जिद को आबाद वो करते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हैं। और साथ ये भी फरमाया मा काना लिल मुशरिकीन अन यअमुरु मसाजिदल्लाह, मुशरिक और काफिर का काम नहीं है मस्जिद को बनाना या मस्जिद को आबाद करना, उसका अल्लाह से ताल्लुक ही नहीं है। जिसका अल्लाह से ताल्लुक होगा वो मस्जिद बनाएगा भी, उसको आबाद भी करेगा, और जो मस्जिद वीरान करेगा फरमाया वो मन अज़लमु मिम्मन बना मसाजिदल्लाह युज़्कर फ़ीहा वसा फ़ी ख़राबिहा, उससे बड़ा कायनात का कोई जालिम नहीं हो सकता जो मस्जिद को वीरान करे और उसकी आबादी को ख़राब करने की कोशिश करे। इसलिए ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि जहां आप बाकी सारी चीज़ों की कोशिश करते हैं, मैंने इसलिए पूरी तारीख़ बयान की है कि सबसे पहले इस कायनात में जो घर बना है वो अल्लाह का घर बना है, इंसानों के घर बाद में बने हैं, बैतुल्लाह पहले बना है। हुजूर मदीना तशरीफ़ ले गए, कुबा में सिर्फ 14 दिन क़याम था, वहाँ मस्जिद पहले बनाई, आपका अपना घर नहीं बना, मस्जिद पहले बनी है। आप मदीना तशरीफ़ ले गए, आपका घर 6 महीने तक नहीं बना, लेकिन मस्जिद हुजूर अलैहिस्सलाम ने पहले बनाई है। तो इस्लामी रियासत की जिम्मेदारी होती है कि जहां मस्जिद की ज़रूरत हो अपने खर्चे पर मस्जिद बनाना सरकारी हुकूमत की, इस्लामी हुकूमत की जिम्मेदारी है, और जहां मुसलमान ख़ुद मस्जिद बना ले, चंदे लेकर जब मस्जिद बना ले उसको डिमालिश करने का हुक्म दे दिए, ये कतान इस्लामी हुक्म नहीं है। इसलिए हाँ, और शेखुल इस्लाम मौलाना तकी साहब वो रिटायर्ड जज भी हैं और 18-20 साल जज रहे शरी अदालत के, सारी दुनिया उनके इल्म को मानती है। और फरमाते हैं मैंने फैसला भी पढ़ा, 20 इतना अहम फैसला सिर्फ 20 लाइनों में लिखकर जज साहब ने भेज दिया फैसला, और दूसरी तरफ की बात भी नहीं सुनी, जो मस्जिद के लोग हैं उनकी बात भी नहीं सुनी। कमेटी के एक आदमी से सुना, उसने कहा मुझे नहीं पता इस कागजात का, सारे को थोड़ा ही पता होता है, सारे कागजात उनके पास मौजूद है। इसलिए मस्जिद की को बनाना भी मुसलमानों की जिम्मेदारी है और इस्लामी रियासत की जिम्मेदारी है, मस्जिद बन जाए उसकी हिफाजत करना भी मुसलमानों की जिम्मेदारी, ऐसे अपने घरों की हिफाजत करते हैं ना, ऐसे ही अल्लाह के घर की हिफाजत करना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। फिर बहुत से मीडिया पर जो ना वो किसी इंजीनियर को बुला के उससे तबसरा ले रहे हैं, जी इस मस्जिद का गिराना कैसा है, वो कहते हैं जायज़ नहीं, बनाना ही जायज़ नहीं था। तो जब 40 साल हुकूमत देखती रही, हुकूमत के सामने बन गई, तो हुकूमत की इजाज़त है इसमें, क्यों नहीं रोका उस वक्त हुकूमत ने। तो सबसे पहले तो जो महकमे हैं, चाहे CDA का महकमा है चाहे दूसरे महकमे हैं, इनके अंदर जो करप्ट जो अफसरान हैं जो रिश्वत देकर काम, सबसे पहले तो उनको लटकाना चाहिए कि जब काम हो रहे होते हैं उस वक्त लोग बना रहे होते हैं, उस वक्त रिश्वत ले के इजाज़त दे देते हैं, और फिर लोगों का माली भी नुकसान होता है, जानी भी नुकसान होता है। तो इसलिए मस्जिद की हिफाजत करना हर मुसलमान की जिम्मेदारी, मस्जिद के साथ अपना ताल्लुक कायम करना चाहिए, मस्जिद को आबाद करना चाहिए, नमाजों का एहतमाम करना चाहिए। जितनी मस्जिद आबाद होगी इंशाल्लाह इतने हमारे घर भी आबाद होंगे अल्लाह।